हेलो बॉयज़, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल रिक टिप एंड ट्रिक्स में। तो गाइस दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि स्नोर स्नोर फ्री कैसे डाउनलोड करें। स्नोर जानते हैं आप क्या चीज़ है? स्नोर एक एक्सरसाइज वाला ऐप है, जिसको हिंदी में कह सकते हैं एक्सरसाइज वाला ऐप। तो इसमें क्या होता है, जैसे आप अपने मुंह की, हाथ की और किसी भी चीज़ की अगर एक्सरसाइज करना चाहते हैं तो ये ऐप आपकी इसमें बहुत मदद करता है। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं इस ऐप को कैसे डाउनलोड करना है। और अगर आपको इस ऐप को फ्री में डाउनलोड करना है तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पर आप प्ले स्टोर, जब आप वहाँ से नीचे लिंक पर क्लिक कर लेंगे तो वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक, डाउनलोड करने के बाद आप इसको क्या करेंगे, ये हमारा ऐप है। ये कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। गुड आफ्टरनून, ये मैंने ऐसे ही एक आईडी बना दी है, तो इसको नेक्स्ट करते हैं। ये आपको देखिए पूरा ट्यूटोरियल दे रहा है कि कैसे आपको करना है, कैसे करना है, कितनी देर करना है। और ये डेली आपकी एक ही टाइमिंग, जैसे आप कोई भी टाइमिंग फिक्स कर देते हैं तो वो टाइमिंग भी इसी में लिख कर आ जाती है। तो देखिए नीचे लिखा है स्टार्ट टाइमर नेक्स्ट एक्सरसाइज। तो हम चलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज। ये देखिए, ये हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज है द लाइन। अब इसमें भी ये देखिए स्टार्ट टाइमर लिखा हुआ है। तो इसमें आपको मतलब जिस तरह की एक्सरसाइज की आपको ज़रूरत है तो उस तरह की ट्यूटोरियल की आपको वीडियोस भी मिल जाएंगी और पता भी चल जाएगा कि आपको किस टाइम पे कौन सी एक्सरसाइज और कितनी देर के लिए एक्सरसाइज करनी है। ठीक है दोस्तों, अगर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आती तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं, मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। अभी के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।